हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपके लिए लाए हैं रंजन नाम से सबसे बेहतरीन आई लव यू शायरी। अगर शायरी का एक लाइन भी पसंद आए दोस्तों तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, हम शायरी को स्टार्ट करते हैं। किसी मोड़ पर उसका दीदार हो जाए, किसी मोड़ पर उसका दीदार हो जाए, काश उसे भी मुझ पर एतबार हो जाए। उसकी पलकें झुके और इकरार हो जाए, उसकी पलकें झुके और इकरार हो जाए, काश उसे भी मुझसे प्यार हो जाए, काश उसे भी मुझसे प्यार हो जाए।